सबसे पहले एक पान का पत्ता लीजिए, इसे गर्म तवे पर हल्का सा सेकिए। इसे तब तक सेकें जब तक यह थोड़ा सा कुरकुरा और काला सा ना हो जाए। अब इस पत्ते को हाथ से मुरमुरा बारीक पाउडर बना लीजिए और इसमें 2 चम्मच ताजा अदरक का रस मिलाइए। इसके बाद इसमें 1 चम्मच शुद्ध शहद ऐड करें। अब इन सभी को अच्छी तरह से मिलाएं। आप देखेंगे कि यह एक गाढ़ा पेस्ट नुमा मिश्रण बन जाएगा। यह पेस्ट गले की खराश, सर्दी, खांसी और सांस की तकलीफ सब क्षण भर में सही कर देगा। साथ ही यह पाचन को सुधारता है और शरीर को अंदर से गर्म रखता है। इस पेस्ट को दिन में 2 से 3 बार खा लीजिए या सीधे चाट लें। बच्चों को देने से पहले मात्रा कम कर सकते हैं। यह वीडियो सभी को शेयर करें और ऐसे ही घरेलू नुस्खों के लिए इस पेज को फॉलो करें।